बाहर से एकदम क्रिस्पी और स्वाद में सुपर टेस्टी। ये आलू प्याज का चिल्ला मुंह में जाते ही घुल जाएगा। इसे बनाने के लिए कच्चे आलू को कद्दूकस करके उसका पानी निचोड़ ले। अब एक बर्तन में 1 कप बेसन, आलू, बारीक कटा प्याज और हरी मिर्च डालें। इसमें नमक, हल्दी, लाल मिर्च और पानी डालकर एक मध्यम घोल तैयार करें। तवे पर थोड़ा तेल लगाएं, घोल को फैलाएं और दोनों तरफ से क्रिस्पी होने तक सेकें। इसका लाजवाब स्वाद आपको बहुत पसंद आएगा। इसे गर्मा गर्म सर्व करें और एंजॉय करें।